देखो, यह लड़का धीरे धीरे इस लड़की के पास पहुंचता है और वह उसकी इजाजत लिए बिना ही उसकी टी शर्ट पर एक पेपर रखकर अलग अलग रंगों से स्प्रे करने लगता है। यह नजारा देखकर आसपास खड़े लोग भी हैरान रह जाते हैं कि आखिर यह लड़का करने क्या वाला है। फिर कुछ ही सेकंड बाद इस लड़के ने कुछ ऐसा तैयार कर दिया जिसे देखकर आप भी अपनी आंखों पर यकीन नहीं कर पाओगे। लेकिन उससे पहले श्री राम और अल्लाह में से किसकी शक्ति ज्यादा है? अगर श्री राम की शक्ति ज्यादा है तो लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में लाल दिल भेजें। अगर अल्लाह की शक्ति ज्यादा है तो लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में हरा दिल भेजें। तो देखो, जैसे ही लड़की वहाँ से जाती है तभी सबको पता चलता है कि इस लड़के ने वाकई में उसकी टी शर्ट पर एक कमाल की पेंटिंग बना दी थी।